Hello friends, welcome to your own YouTube channel. This is Rajiv and you are watching Doggy Shogi. आज के इस एपिसोड में मैं आपके लिए डोबरमैन ब्रीड के पपीज लेके आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये वो पपी हैं, काफ़ी प्यारी क्वालिटी के बच्चे हैं। ये मेल और फीमेल दोनों ही अवेलेबल हैं। टोटल 5 बच्चे हैं, जिनमें से 4 जो है मेल हैं और एक पपी जो है फीमेल है। इन पपीज़ की जो एज है वो 34 दिन है, 34 डेज। काफ़ी अच्छे और हेल्दी बच्चे हैं। वीडियो में आपको पपीज़ के बारे में, इनके पेरेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और सेलर का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप उनके पास कॉन्टैक्ट कर सकते हो। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं इसी तरह डॉग सेल परचेज से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करता रहता हूँ। 34 दिन के डोबरमैन ब्रीड के मेल फीमेल पपी सेल के लिए अवेलेबल हैं। फीमेल पपी के लिए 7,000 रुपये 7,000 और मेल पपी के लिए 10,000 रुपये की जो है डिमांड की गई है। इनकी जो लोकेशन है वो टर्डल टाउन, बगलकोट डिस्ट्रिक्ट, कर्नाटका से है। बाकी बच्चों की क्वालिटी जो है वो आपके सामने है। आगे आपको इनके पेरेंट्स की भी वीडियो दिखा दी जाएगी। मैटिंग की फ़ोटो और वीडियो भी अवेलेबल हैं। अगर आपको देखनी है तो आप सेलर के पास कॉन्टैक्ट कर लीजिए, वो आपके पास भेज देंगे। ये मदर है इनकी बच्चों की और ये फादर है। मैटिंग की वीडियो भी अवेलेबल है। चैनल पर ऐड पोस्ट करवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबर पर मेरे पास व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। ये नंबर सिर्फ और सिर्फ ऐड पोस्ट करवाने के लिए अवेलेबल है और इस पर व्हाट्सएप रिप्लाई ही होता है। तो प्लीज़ डॉग या फिर पपी को ख़रीदने के लिए इस नंबर पर कॉल्स या फिर मैसेज ना करें। ये मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है। बाकी की इन्फॉर्मेशन के लिए आप डायरेक्ट सेलर से कॉन्टैक्ट कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, वहाँ से आपको ईच एंड एवरी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। पपीज़ की जो मदर है वो उनके पास अवेलेबल है, तो अगर आपको देखनी है आप जाके देख सकते हो, कोई समस्या नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करो। तो चलिए वीडियो को एंजॉय करते हैं।